This is a cow. A cow gives us milk. यह गाय है। गाय हमें दूध देती है। This is a buffalo. Buffaloes also give milk. यह भैंस है। भैंस भी दूध देती है। This is a horse. Horses are fast and helpful. यह घोड़ा है। घोड़े तेज दौड़ते हैं और काम में आते हैं। This is a goat. Goats give milk and can climb hills. यह बकरी है। बकरी दूध देती है और पहाड़ियों पर चढ़ सकती है। This is a sheep. Sheep give us wool. यह भेड़ है। भेड़ हमें ऊन देती है। This is a pig. Pigs live on farms and are intelligent. यह सूअर है। सूअर खेतों में रहते हैं और बहुत समझदार होते हैं। This is a hen. Hens lay eggs. यह मुर्गी है। मुर्गियां अंडे देती हैं। This is a rooster. Roosters crow early in the morning. यह मुर्गा है। मुर्गा सुबह जल्दी बांग देता है। This is a duck. Ducks can swim and live near water. यह बतख है। बतख तैर सकती है और पानी के पास रहती है। This is a dog. Dogs guard the farm. यह कुत्ता है। कुत्ते खेत की रखवाली करते हैं। This is a cat. Cats catch rats on the farm. यह बिल्ली है। बिल्ली खेत में चूहे पकड़ती है। This is a rabbit. Rabbits are soft and love to hop. यह खरगोश है। खरगोश मुलायम होते हैं और कूदना पसंद करते हैं।